को ओवरलोड में लगाएंगे और न्यूट्रल वाले को रिले में लगा लेते हैं, देख सकते हैं। और उसके बाद में दोस्तों एम्पियर मीटर पे एम्पियर पे सेलेक्ट करके हम लोगों को एम्पियर पे सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे देख सकते हैं हमने एम्पियर पे सेलेक्ट कर लिया है। अब उसके बाद में हम लोगों को प्लग लगाना है कि हमारा फ्रिज कितना एम्पियर लेके स्टार्ट हो रहा है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे जैसे कि हम प्लग लगा रहे हैं। प्लग लगाने के बाद में दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कोई एम्पियर नहीं लिया और फटाक से ओवरलोड छोड़ दिया। कोई भी किसी भी प्रकार का एम्पियर नहीं लिया है और ओवरलोड तुरंत ही छोड़ दिया है।